वेलकम टू मास्टर मोबाइल। तो कैसे हो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है मास्टर मोबाइल पर आपके लिए रेगुलर आईफोन का न्यू स्टॉक लेके आया जा रहा है। हमारे पास डेली आईफोन 13, 14, 15 प्लस वगैरह सब में क्वांटिटी आ रही है। आज आपके लिए लेके आ चुके हैं न्यू स्टॉक आईफोन 11 प्रो। कंडीशन आपको दिखा सकता हूँ, बिल्कुल ऑल ओके वाटर सील रहने वाला है। 12 प्रो मैक्स इंडियन विद जीएसटी वाला स्टॉक है सारा। कंडीशन आपको बिल्कुल A1 मिलेगी, जैसे 100 बैटरी 100 कंडीशन वाले की स्टॉक की होती है, इस टाइप की आपको सबकी बैटरी कंडीशन मिलेगी। और सारा विद जीएसटी रहने वाला है सारे स्टॉक। क्वांटिटी ज़्यादा नहीं है, 30-35 पीस की छोटी सी क्वांटिटी है, लिमिटेड स्टॉक है। तो जिस भी भाई को स्टॉक चलता हो वो मास्टर मोबाइल पर कॉल या मैसेज करके बता सकते हैं। थैंक यू।